फैक्ट नंबर 1, हाथी के एक दांत का वजन लगभग 4 किलो तक हो सकता है। फैक्ट नंबर 2, एक टिड्डा अपने शरीर की लंबाई से 20 गुना ज्यादा छलांग मार सकता है। फैक्ट नंबर 3, हिप्पोपोटेमस मनुष्य की गति से तेज भाग सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, घोड़े के बच्चे पैदा होने के कुछ घंटे बाद ही चलना और दौड़ना शुरू कर देते हैं। फैक्ट नंबर 5, दुनिया की सबसे जहरीली मछली का नाम स्टेन फिश है। फैक्ट नंबर 6, शार्क पृथ्वी पर डायनासोर से भी पहले समय से है। फैक्ट नंबर 7, कुत्ते को अंधेरे में मनुष्य से ज्यादा दिखता है। फैक्ट नंबर 8, समुद्र में सबसे धीमी गति से चलने वाली मछली सी हॉर्स है। फैक्ट नंबर 9, इंसान के बाद बंदर एक ऐसा जीव है जो केले छील कर खाता है। फैक्ट नंबर 10, एक भालू एक घोड़े के बराबर दौड़ सकता है।